हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई ISI मार्क शॉक प्रूफ 1000 वाट इमर्शन वाटर हीटर रॉड की। तो दोस्तों, ये जो है पैकेट कुछ ऐसा आता है। पैकिंग इसकी अब हम इसे ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर जो इमर्शन हीटर रॉड का जो बॉक्स है या फिर जो भी उसका वारंटी कार्ड वगैरह है या फिर बिल्ड क्वालिटी वगैरह सब कुछ हम अभी देखेंगे। तो ये बॉक्स के अंदर आपको एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है जो कि इसकी प्राइमरी पैकिंग होती है। तो दोस्तों, फिलहाल हम देखते हैं कि इसके अंदर आपको और क्या क्या मिल जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आपको एक ऑनर्स मैनुअल मिल जाता है। ये जो मैनुअल है इसमें आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह मिल जाती है प्रोडक्ट से रिलेटेड, जैसे कि प्रोडक्ट को कैसे यूज करना है, इसके पार्ट्स वगैरह के बारे में आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। प्रिकॉशंस वगैरह यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। वहीं पे यहाँ पे आपको कुछ फीचर्स वगैरह भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, ये तो है ऑनर्स मैनुअल। अब हम इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं कि हमारा प्रोडक्ट कैसा है। दोस्तों, ये जो है प्रोडक्ट का प्राइमरी पैकिंग है। आप देख सकते हो पैकिंग पे फ्लिपकार्ट ने उतना ध्यान नहीं दिया है। हालांकि मैं दोस्तों आपको बता दूं, वैसे आप में से कुछ व्यूअर्स को पता भी होगा कि फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई जो है ये फ्लिपकार्ट की कंपनी है जो कि प्रोडक्ट लाती है अपना, और इसका जो प्रोडक्ट है ज़्यादातर आपको फ्लिपकार्ट पे ही देखने को मिलता है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट वालों ने पैकिंग पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है। पैकिंग वगैरह सब सही है, और इसके पैकिंग की जो सिंप्लिसिटी है, इसके पीछे जो भी लॉजिक है वो यहाँ पे डब्बे पे लिखा गया है कि इन्होंने पैकिंग इतना सिंपल क्यों रखा है। दोस्तों, अभी फ़िलहाल हम पैकिंग मटेरियल को अलग हटाते हुए प्रोडक्ट की ओर ध्यान देते हैं और देखते हैं कि प्रोडक्ट जो है कैसा है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि ये जो है ये इसका हीटिंग एलिमेंट है, और हीटिंग एलिमेंट जो इसका होता है वो कॉपर का बना होता है जिस पे निकिल का प्लेटिंग रहता है। ये निकिल प्लेटेड होता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको ये हुक वगैरह मिल जाते हैं। ये हुक जो है जानबूझ के ऐसा फ्लेक्सिबल बनाया जाता है क्योंकि यहाँ पे कुछ टॉलरेंस वगैरह दिया जाता है ताकि आपका जो है किसी भी तरह के कंटेनर में ये हुक लगाने में दिक्कत ना आए। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पावर कॉर्ड भी इसका सही है। ये जो है 3 प्लाई पावर कॉर्ड होता है। तो साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो है 3 प्लग पिन भी मिल जाता है जो कि काफ़ी सही लग रहा है। मेरे को तो काफ़ी सही लगा। इसका जो वायर वगैरह का जो क्वालिटी है सही है, हैवी वायर्स हैं। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप एक वाटर लेवल इंडिकेटर प्लेट भी है। वाटर लेवल इंडिकेटिंग प्लेट जो है यहाँ पे आपको लेवल्स देखने को मिल जाते हैं कि मिनिमम कितने लेवल पे इसको रखना और मैक्सिमम कितने लेवल तक आप पानी को ले जा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो है लेवल जो दिया गया है मिनिमम, उससे नीचे आपको पानी का लेवल नहीं रखना है, क्योंकि ये जो है उससे नीचे अगर आप रखते हैं तो इसका जो हीटिंग एलिमेंट है वो डैमेज हो सकता है, इसका जो है फ्यूज उड़ सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी ठीक ठाक इसकी लग रही है। वैसे आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ अगर आपको कुछ पूछना है इस प्रोडक्ट के बारे में तो आप बिल्कुल पूछ सकते हो मेरे से कमेंट बॉक्स में। वैसे दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे ही वीडियो आते रहते हैं। धन्यवाद।